बाम्बू बाम्बू से फिशिंग रॉड पे शिफ्ट हो गए और ये हमारा फिशिंग रॉड नवा है। एडवेंचर फिशिंग पे भी एक और फिशिंग रॉड जुड़ गए और ये फायरफॉक्स का है, देख सकते हो। अच्छी अच्छी कंपनी का है और इसकी हाइट भी अच्छी है और क्वालिटी भी आपको दिखा दूँ, बहुत अच्छी है क्वालिटी उसकी, बहुत अच्छा है ये, देख सकते हो, बहुत अच्छी क्वालिटी का है। कल आपको एडवेंचर फिशिंग पे वीडियो आ जाएगी इसकी नवी, और ये अच्छा है। हम इसकी अभी मशीन लेने वाले हैं, ऑनलाइन ऑर्डर करिए, वो अभी तक आई नहीं है, और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।